अपने वतन की तरक्की के लिए बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के जज्बाए हुब्बुल वतनी का शुक्रिया कि जिन्होंने इंतहाई कम मुद्दत में स्टेट बैंक की खुसूसी पेशकश रोशन डिजिटल अकाउंट को शानदार कामयाबी से हमकिनार करवाया और रोशन समाजी खिदमत के जरिए हमेशा मुल्क में जारी फलाही कामों में अपना हिस्सा मिलाया। इस बार भी सैलाब में घिरे अपने हम वतनों को दूर रहकर भी पास होने का एहसास दिलाएं। सैलाब ज़दगान की मदद के लिए आगे आएं और रोशन समाजी खिदमत के जरिए वफाकी और सूबाई हुकूमतों के इमदादी फंड्स और सैलाब ज़दगान की बहाली में मसरूफ पाकिस्तान के मुख्तलिफ फलाही इदारों को ज्यादा से ज्यादा ज़कात व अतियात की फराहमी मुमकिन बनाएं। रोशन डिजिटल अकाउंट, दूर रहकर भी पास।